साडे एक और व्लॉग दे विच ते गाइस आपां जा रहे मोटरसाइकिल ठीक कराने चुक करांगे होगी मां भैन एक भाई एक्सीडेंट हो गया था डैडी चक्के में बाल बुल आ गया ये भी हो जाए आप ठीक करा के लिया ये देखो कितना घुस गया रुक जा दिखाई होए ये देखो देखो गाइस ये भी आप जा रहे सीधे कराने जो सीधे हो गए सीधे करा लेंगे नहीं तो नमे कढ़ाएंगे। ठीक है लैटा लुटर टुट गई इसकी बाकी तुम जाते बात करें बाय बाय लै भी घर तो चल पे ठीक है वो जा रहे यार आप ठीक करान डैडी का हो गया था एक्सीडेंट ठीक है पता नहीं लगा होया किस तरह तो एक तो आप आए थे 32 हस्पताल वाले चंडीगढ़ से तो ये हो रहे टाइम 4 साढ़े 4 हो रहे आप जा रहे आप डेरा बसी ठीक है उत्थे तो आवें ठीक करा के ले गया फिर आके देखें कसेंगे बाकी देखें होवांगा ना ठीक है जे हो गए तो भी ठीक है नहीं फिर नमें लियावांगे नमें लिया गए फिर पावेंगे बिच फिर देखें क्या बात बना बाकी लैटा लुटा तो उसकी नवी ही पाएंगी बाकी आप ही वधिया बना देंगे है ना बाकी इसी ब्लॉग में आप ट्रैक्टर भी लैटा लुटा लाएंगे ठीक है चलो फिर आ देख लो गाइस ठीक है हेलो भी होने लगे एक भाई लोफर जो सबसे बड़ा लोफर है ठीक है इसनों कंटैक्ट करो मेरा फोन दब लिया भाई ने फोन दे दे भाई फोन नहीं दिता यार यो लै भी तो हो गए ठीक है घर जाए कसा का तो मैं नहीं कसदा ठीक है पैंचर वाला भाई ओ लै भी यो फिर पुट्ठे काम भाई पैसे निभाते नहीं है नंगा वा नहीं ऐसी चीज़ा लेन लगा हो गया अंकल ओ यार भाई यार मारा लहू पी लिया यार वो बंदे ने यार देखिए आए हम चौकर ठीक कराते इसमें तो टाइम भी नहीं लगा इन्ना है कमाई जा रहा है क्यों आ गया भाई इसमें देखो इस बंदे ने इसनों कुट्टा था इवन की लड़ाई पै गई थी इवन की आपस में होगी सुलह होगी चल यार घर जाके देखा ही सानू बाकी मैंने उसके बंदे दे ना गोलगप्पे खाने करके रुकया वाह भाई घर आ गए थे ये ला दे अपन ठीक है तो एक देखा चक्का घास के मैं फर्क हाली भी लग रहा है यार ये देखो बाकी दिखे घास के लै भाई शोकर कर दे अली है यार मोबाइल अपन लेके चलांगे डेरा बाकी चलता करता थोड़ा बहुता बाकी लेकर चलांगे एक्सीडेंट हो गया था डैडी का ना तो पता नहीं यार कोई मार मुर गया खे खू पता नहीं बाकी तो ठीक है डैडी बाकी मेरे थानू सवेरी इसी ब्लॉग में लगाएंगे पर ट्रैक्टर और ट्रैक्टर लोटा बाकी देखें सवेरी मिलेंगे बाय बाय लै भी नेक्स्ट डे हो गया कम लै भी मोटरसाइकिल उठे ट्रैक्टर आ गया देखो ट्रैक्टर नवा लिया है नवा इस बंदे ने नवा लिया इसका थोड़ा बहुत काम कराने जा रहे हैं छात्री तो तराज नहीं अपन ने वैसे इसकी थोड़ी देर तक नवा ले लिया भाई अपन ने मोटरसाइकिल का काम अली होना वो तो किसी और का जिम्मे लाए बिल पवाए अपन ने मैं हम आई भाई ने कोड खोलिया पिया टोचना वास्ते तैयार हो रहा है स्लिपा मरा रहा हाँ तो भाई हो रहा टोचना वास्ते तैयार ठीक है टोचना वास्ते तैयार करा रहा रोक दे जो भाई वो तो ड्राइवर है हाँ ये लै भी जो भी कोई टोचना वास्ते तैयार कर रहा है मतलब अपा ने करा लेना तो आप सवेरे उठे गए नहीं लेट थे फिर उसके बाद आप चले गए स्पलेंडर में लाइव व्हील पवाना यार दोस्त का था वो पवा के ले गए लाइव व्हील फिर इधर आ गया ट्रैक्टर लेकर उसका कम कुम कराने लग गए अपनी मोटरसाइकिल अज फिर कम रह गया उसका तो घर ही रह गया घर ही देखा है करेंगे सेट बाकी फिर कल आवें नेक्स्ट ब्लॉग में स्वराज मिलेगा अपने को उसका करावें टेबली टोबली का कम उसका कम करा गए फिर देखें
उसी का कराना वैसे काम कल देखें नेक्स्ट व्लॉग हम आएंगे जो व्लॉग अज आप यहीं खत्म कर देंगे। जो ट्रैक्टर करा लेंगे हम बेच का काम करा गए फिर चले घर फिर मिला थानू। बाकी मोटरसाइकिल तो हो गया लाइटा लुटा कसनियाँ कास कुस के मिला थानू। अभी ने सारे लंडर हैं हमारा कुछ नहीं पता लगता मन कास पा जा ये जाके फिर बुलट पा गए हो